हाय यूट्यूब फ्रेंड्स। बात करने से पहले सभी को नमस्ते, नमस्कार, सलाम, आदाब, सत श्री अकाल, जय सिया राम, जय बजरंगबली, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय श्री जगन्नाथ। और दीपावली की में सभी को हार्दिक शुभकामना। तो फ्रेंड्स, ये जो होम थिएटर जो रिपेयरिंग के लिए आया था 6 in 1, इसके अंदर आप देख सकते हो पहले कैसा था अभी कैसा है। जो मेरे पास आया था ऐसे तो इसका सारे के सारे फॉइल निकाल दिया था, उसके बाद तार उर लगा के कनेक्शन किया था, लेकिन जब पूरी तरह सक्सेसफुल नहीं चला तो इसके अंदर फिर चूहा घुस के सारा कुछ काट कूट के फेंक दिया था। तो अभी फ़िलहाल मैं पूरा तैयार कर दिया हूँ, तो पूरा कंप्लीट हो ही चुका है और इसका साउंड टेस्टिंग हम सुना के दिखाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, वॉच कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट करिएगा यूट्यूब चैनल के ऊपर। ठीक है फ्रेंड्स, यही हमारा रिक्वेस्ट है। आप लोग पूरा वॉच करोगे, बहुत कुछ देखने को सीखने को मिलेगी, जो आज के समय में बहुत सारे लोग प्रॉब्लम का फेस करता है। कुछ लोगों का काम के बारे में एक्सपीरियंस है, बाकी लोगों के काम के बारे में एक्सपीरियंस नहीं है। इसीलिए क्या होता है कि आज ये बहुत पहले का, और ये बाहर मतलब कि यूनाइटेड स्टेट जापान कोलाबोरेशन का ही होगा ये होम थिएटर, क्योंकि काफ़ी सारी आईसी इसके अंदर है और उसका गेन बढ़ाने के लिए ट्रांजिस्टर से भी काम की है। मैंने काफ़ी कुछ बदला है इसके अंदर और काफ़ी खर्चे का सामना किया, तब जाके ये हो पाया। और जब से आया था तब से लेकर आज तक मैं इसके ऊपर का मानो दिनों रात 24 घंटा इसके ऊपर काम कर रहा था, क्योंकि सेट कभी ऑन ही नहीं हो रहा था सही तरीके से। तो मैंने एक एक करके चीज़ को जांचा, नापा, देखा। उसके बाद इसके अंदर जो भी सामान लगा हुआ है आप देख सकते हो, पूरा नया लगाई है। पावर सप्लाई भी नया करके बनाना ज़रूरी हो गया। जिस टाइम हमने दिखाया था काफ़ी कुछ आप लोगों को देखने को मिली है, तो मैं फिर भी दिखा देना। एकदम साफ़ सुथरी और पूरा 5 in 1 मूड काम करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी। और मैंने साउंड टेस्टिंग तो कर ही लिया है, तो आप लोगों को मैं खोल के फिर दिखा रहा हूँ। आप लोग पूरा वीडियो को वॉच कीजिएगा और देखिएगा, तब आप लोगों को पता चलेगा, नहीं तो ऐसे पता नहीं चलेगी। ठीक है। तो इसके अंदर ऐसे तो 20-30 आईसी से ही बना है और ट्रांजिस्टर से गेन बढ़ाई गई है, जिसमें ट्रांजिस्टर जो लगी है 8050। ठीक है। तो और इसके इधर सारा सामान रखा हुआ है, कुछ अभी नीचे गिरा हुआ है, कुछ है। और इसके अंदर हमने सारा कुछ कंप्लीट कर लिया। अभी मैं साउंड टेस्टिंग के ऊपर जाता हूँ। इसको बैक कवर नॉट स्क्रू से इसको लगा देता हूँ, लगाने के बाद साउंड टेस्टिंग के ऊपर आऊँगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप लोग वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। मैं इसको स्टैंड के ऊपर लगाता हूँ। होम थिएटर के अंदर मैं ज़्यादातर बात आप लोगों को शेयर कर ही देता हूँ। इसके अंदर जो भी सामान लगा हुआ था उसमें सभी को ओरिजिनल ही डालना चाहिए। ये नहीं मार्केट से उठाया लगा दिया, ऐसे काम नहीं होगा। ठीक है। YD कंपनी का 20-30 आईसी मिलती है, नहीं तो TTA कंपनी का मिलती है। और UTC बोल के एक आईसी कंपनी है, वो आईसी बनाती है। ST वाला बहुत सारा डुप्लीकेट मिलती है, इसीलिए मैं ST वाला सामान यूज़ नहीं करता हूँ, क्योंकि उसमें सामान तो चलेगा लेकिन उसका जो साउंड का क्वालिटी क्लैरिटी वो होती नहीं है, काफ़ी ज़्यादा हीट करता है। उसके बाद आईसी ब्लास्ट होने का भी चांस
रहता है। ठीक है, तो बहुत कुछ बताने के लिए वीडियो ऐसे ही तो हमारा काफ़ी लंबा चौड़ा वीडियो बन जाती है। मैक्सिमम लोग क्या करता है, वीडियो को पूरी तरह वॉच नहीं करता, स्किप करके निकल जाती है। तो इसीलिए हमें कॉम्प्लेन आता है। क्या करेंगे, ज़बरदस्ती तो हम कर ही नहीं सकते, क्योंकि ये हमारे हाथ में नहीं है कौन देखेगा कौन नहीं देखेगा। ठीक है, तो मैं एक एक करके कनेक्शन करूँगा और आप लोगों को बताते चलूँगा फिर। और उसके बाद साउंड का क्वालिटी क्लैरिटी आप लोगों को सुनाएंगे। फ़िलहाल हमारे जो टेस्टिंग वाला बॉक्स होता है उसी को लगाऊंगा, और 2 स्पीकर 10 इंची में है उसको लगाऊंगा। ठीक है, आप लोगों को चेक करके सुनाऊंगा साउंड का क्वालिटी क्लैरिटी। आप लोग सुन के मुझे बताइएगा हमारी काम कैसी हुई। कोशिश की है ओरिजिनल रखने की। आप देख सकते हो पावर आ चुका है, स्टैंड बाय मोड में है, VFD जल गई है। फिर हमको क्या करना है, ऑक्सिलरी करना है और उसके बाद 5-in-1 मोड डाल देना है। और ब्लूटूथ कनेक्शन तो है ही। वॉल्यूम को दबाएंगे।
फिर आप लोगों को सुनाएंगे। फुल वॉल्यूम देके मैं चला रहा हूँ। साउंड का क्वालिटी क्लैरिटी आप लोग सुन सकते हैं। मैं पूरा ये 10 इंची स्पीकर है और जो हमारा टेस्टिंग टॉप है 12 इंची का, वो मैंने लगा के चेक कर रहा हूँ। देख सकते हो सारे वायर लगा हुआ है। मैं पीछे की तरफ भी लेकर जाता हूँ, आप लोगों को पता चलेगा। ये जो होम थिएटर है ओरिजिनल 6-in-1 मूड है। इसके अंदर एक सबवूफर है और 5 स्पीकर है, ठीक है। लेकिन हमने 12 इंची स्पीकर इसके ऊपर डाला है। आप लोग देख सकते हैं जो हमारा पुराना टॉप है 350 करके स्पीकर डाली हुई है, और मैं ओरिजिनल इस आईसी डाल के ये सब काम करता रहता हूँ। और ये तो आप लोग देख ही सकते हो, जो टावर बॉक्स में लगता है डीजे स्पीकर, सबवूफर स्पीकर होती है, तो उसमें इसका भी मैं दिखा देता हूँ स्पीकर के बारे में। इसमें इतना छोटा सा मैग्नेट लगा हुआ रहता है 10 इंची, जो टावर बॉक्स के अंदर रहता है। और ये बॉडी भी बहुत हल्का बॉडी है, लेकिन काम अच्छा करता है। क्वालिटी क्लैरिटी है, नहीं है ऐसी बात नहीं है, लेकिन जो 12 इंची 10 इंची जो हेवी मैग्नेट का सबवूफर होती है वो नहीं होती है, जो टावर बॉक्स के अंदर रहता है। इसी तरह स्पीकर देखने को मिलेगा और इस तरह इसका लुक होती है। तो ये हमारे पास टावर बॉक्स है रिपेयरिंग करने के लिए दिया हुआ है, तो अभी मैं कर नहीं पाया। उसी का स्पीकर खोल के मैं 10 इंची स्पीकर 20-30 आईसी के ऊपर मैंने टेस्ट किया, जो 6-in-1 होम थिएटर है, जो हमारे पास रिपेयरिंग के लिए आया था। इसके अंदर VFD लाइट और सारा कुछ ऑप्शन इसके अंदर दिया हुआ है। सराउंड साउंड बहुत कुछ है, वो रिमोट से कंट्रोल होगा। और पैनल के अंदर जो भी दिया है सारे सिस्टम काम करता है, ऐसे नहीं काम नहीं करती है। मैं पूरा इसको खोल के जितना हो सके, बहुत खर्चे का मैंने सामना किया। लगभग इसका अंदर 2250 रुपये खर्चा हो चुका है, और सर्विस चार्ज लेके मैक्सिमम 2500 रुपये के सामने खर्चा हो चुका है अभी भी। तो 350 रुपये सर्विस चार्ज है या 2250 रुपये इसका खर्चा है। सारे आईसी बदलना पड़ा, ट्रांसफार्मर भी रिपेयरिंग करनी पड़ी। स्पीकर चूहा इसके अंदर चला गया, उसके बाद इसको काट कूट के सबको ख़त्म कर दिया। शायद इसको किसी को दिया था रिपेयरिंग करने के लिए, वो भी बर्बाद इसको कर दिया था। तो मैं काफ़ी दिन इसके अंदर था और कोशिश की इसको ओरिजिनल साउंड का क्वालिटी क्लैरिटी रखने की। तो और ये तो 2 दिन
आज और कल मैं कंप्लीट कर ही दिया था। कल रात को मैं बहुत रात तक काम किया और कंप्लीट हो गया। आज के समय में इसका वीडियो बना के आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ठीक है, आप लोगों को मेरा रिक्वेस्ट है, चैनल के ऊपर वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, देखिएगा, बहुत कुछ जानने को सीखने को मिलेगी। फिलहाल शायद वीडियो बहुत लंबा हो चुका है। हमें PCB SSC इलेक्ट्रॉनिक्स को इजाज़त दे। सभी को नमस्ते, नमस्कार, सलाम, आदाब, सत श्री अकाल। जय सिया राम, जय बजरंगबली, जय श्री कृष्ण, राधे राधे, जय श्री जगन्नाथ और देश हित में जय हिंद, वंदे मातरम।